महाराष्ट्र का रोल इस वक्त क्या है भारत के लिए जो पांच ट्रिलियन इकोनॉमी डिलीवर करनी है वो अगर होनी है तो महाराष्ट्र से होनी है लेकिन जितनी राजनीतिक चर्चा ग्रास रूट लेवल पर हो रही है उसमें आप अपना एक एक अर्बन और छोटे शहरों को बड़े शहर और गांवों को शहर बनाना इसकी चर्चा आप ही लोग कम कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग ये चर्चा करें उसमें आपको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है आपको है मैं व्यक्तिगत रूप से नहीं कह रहा हूँ मीडिया को मीडिया को हमारे तुतु मैम में, में इंटरेस्ट है सुबह नौ बजे हमारे भोपू ने क्या कहा उसका हमने क्या जवाब दिया फिर और किसी ने किसको क्या कहा आपको उसमें इंटरेस्ट है देखिए अब इतना काम महाराष्ट्र में हो गया कोई उस पर चर्चा करने को तैयार नहीं है आज आप देखते हो मैं तो कई चैनल्स के कार्यक्रमों में जाता हूं उन कार्यक्रमों में दस मिनट चर्चा विकास के ऊपर होती है आपका एजेंडा क्या है उस पर होती है और बची हुई तीस मिनट चर्चा राजनीति पर होती है और एक सहज भी है देखिए अगर विकास पर चर्चा होगी ना मेरा दावा है हमारे विरोधी लोग चर्चा ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि हर चीज को रोकने का काम उन्होंने किया बुलेट ट्रेन रोको मेट्रो रोको महामार्ग रोको अटल सेतु रोको एयरपोर्ट रोको वाड़वन रोको उनका काम तो रोको है हमारा काम काम को ठोको आगे बढ़ाओ काम पूरा करो और तरक्की करो बहुत बढ़िया आ, नहीं हमारी देखिए एनडीटीवी मराठी में पूरी कोशिश है कि एक्चुअली ऐसे रिलेवेंट मुद्दों पर बात करें और पब्लिक सुनना चाहती है ऐसा नहीं है कि वो खाली मैं राजनीति बाजी सुनना चाहती मैं, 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 आपको इस बात का क्रेडिट दूंगा कि अभी जो मेरा मराठी में इंटरव्यू आपने लिया उसमें आपने विकास पर बात की और विकास के मुद्दों पर मुझे बोलने का पूरा समय दिया इसलिए मैं आपका जाहिर रूप से प्रकट रूप से आभार व्यक्त करता हूं